चलिए अब देखते हैं कि इन इक्विपमेंट्स की सहायता से हम किस तरीके से अपने फ़ोन के एयर स्पीकर्स को क्लीन कर सकते हैं। सो गाइस हमारे पास है आज iPhone 11। इसमें प्रॉब्लम यह है कि जब भी हम कॉल पे बात करते हैं तो हमें काफ़ी ज़्यादा कम आवाज़ सुनाई देती है। जब भी हम कॉल पे होते हैं तो हमें अच्छे से आवाज़ नहीं आती। सो इसके पीछे का रीज़न क्या है और किस तरीके से आप घर बैठे इसे खुद से ठीक कर सकते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही किसी सर्विस सेंटर पे, ना ही किसी शॉप पे, बल्कि आप कुछ इक्विपमेंट के साथ इसको खुद से घर पे ठीक कर सकते हैं। सो इसके लिए करना क्या है गाइस, आपको इस पूरी वीडियो को लास्ट तक देखना है, जिसके कारण आप अच्छा खासा पैसा अपना सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं और साथ ही टाइम भी बचा सकते हैं। सो आपको कुछ बस इक्विपमेंट्स की जरूरत है जो मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूं, और आप स्टेप बाय स्टेप इसे फॉलो करेंगे तो आप खुद से इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हैं। सो लेट्स बिगिन। सो गाइज हमें आईफोन के एयर स्पीकर को क्लीन करने के लिए कुछ इक्विपमेंट्स की जरूरत है, जैसे कि पिन या आप सुई का इस्तेमाल कर सकते हैं। सेकंड हमें चाहिए होगा एक ब्रश, साथ ही हम आईपी थिनर या पेट्रोल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि इन इक्विपमेंट्स की सहायता से हम किस तरीके से अपने फोन के एयर स्पीकर्स को क्लीन कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम सुई का इस्तेमाल करेंगे। सुई की सहायता से हम क्या करेंगे, जो डस्ट के पार्टिकल्स हैं इसको इस तरीके से साइड से रिमूव करेंगे। धीरे धीरे करना है हमें, बिल्कुल हमें ध्यान रखना है कि जो इसकी मैट होती है, रिसीवर मैट, वो डैमेज ना हो। इस तरीके से आप इसके जितने भी डस्ट के पार्टिकल्स हैं उसको साइड से रिमूव करेंगे। सो गाइस पिन या सुई की सहायता से जब आप डस्ट रिमूव कर ले तो आपको एक ब्रश लेना है और इस तरीके से आपको क्लीन करना है। ये थोड़ा आपको हार्ड क्लीन करना होगा ताकि इसके जो डस्ट के पार्टिकल्स हैं वो यहाँ से रिमूव हो जाएं। और इसके बाद आपको करना क्या है, आप आईपी थिनर या पेट्रोल जिसका भी इस्तेमाल कर रहे हैं उससे आप ब्रश को थोड़ा सा भिगो लेंगे। भिगोने के बाद आपको करना क्या है गाइस, फ़ोन है उसके रिसीवर को इस तरीके से क्लीन करना होगा। क्लीन करने के बाद गाइस, ब्रश से क्लीन करने के बाद आप देख सकते हो जो इसका रिसीवर है वो बिल्कुल क्लीन हो चुका है। ये देखिए का आईफोन बिल्कुल क्लीन करने के बाद गाइस इस तरीके से काम करेगा जैसे वो नए में काम करता था। समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? सो आई होप गाइज ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी और यूज़फुल रही होगी। यदि आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। हम फिर मिलते हैं किसी ऐसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।